जय हिंद, जय भारत दोस्तों। मैं बलराम धनगर कमांडो। आज मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूं, अगर आप आर्मी भर्ती की तैयारी कर रहे हैं, डेली रनिंग कर रहे हैं, डेली फिजिकल वर्कआउट कर रहे हैं और आपकी हड्डियों में अगर कट कट की आवाज़ आ रही है, चाहे जॉइंट हो घुटनों का, पैर हो, हाथ हो, कहीं भी अगर कट कट की आवाज़ आ रही है तो दोस्तों आप अपने आप के ऊपर थोड़ा ध्यान दे लीजिए। नहीं तो आपका सपना इंडियन आर्मी में जाने का या किसी भी फोर्सेस में जाने का अधूरा रह सकता है। तो दोस्तों आज मैं कुछ आप लोगों के लिए ऐसे ट्रिक या कुछ ऐसे लेके आया हूँ खाने के लिए या खाने की चीज़ जिससे आपका ये प्रॉब्लम दूर हो सकता है। दोस्तों ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है और अगर आप समय रहते अगर इसका इलाज नहीं करेंगे तो आप लोगों को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकती है। तो दोस्त बात करें सबसे पहले क्या खाना चाहिए, हमें कब खाना चाहिए और कितनी मात्रा में खाना चाहिए, और सारी डिटेल्स मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको बताऊंगा। अगर आप कंटिन्यू इसको फॉलो करते हैं तो मात्र 15 दिन आप अगर कंटिन्यू इसको सेवन करते हैं तो आपकी सारी प्रॉब्लम्स है, घुटने में दर्द से लेके जॉइंट प्रॉब्लम, अभी मान सकता हूँ कट कट की आवाज़ आ रही है लेकिन आपको दर्द नहीं हो रहा है। दर्द ये आपको अभी नहीं हो रहा है, कुछ दिनों के बाद में आपको ये दर्द होना स्टार्ट हो जाएगा तो आपको ये प्रॉब्लम आ सकती है। तो मैं उसके लिए आप लोगों के लिए प्रिपरेशन के लिए वीडियो लेके आया हूँ। इससे आपका शरीर भी मजबूत होगा, शरीर के अंदर ताकत आएगी, ऊर्जा भी बहुत सारी आएगी। तो दोस्तों चलते हैं क्या क्या खाना चाहिए क्या नहीं खाना चाहिए। सबसे पहले बात करते हैं अपन मेथी दाने। मेथी दाने आप लोगों को सबको पता है आपके किचन में भी आसानी से उपलब्ध हो जाते हैं और मार्केट में भी आसानी से उपलब्ध हो जाते हैं। तो सबसे पहले आप क्या कर लीजिए, मेथी दाना ले लीजिए। आपका छोटा चम्मच होता है उसका आधा भाग, आधा छोटा चम्मच आप मेथी दाना ले लीजिए, उसको बढ़िया से धो लीजिए और शाम को उसको भिगो के रख दीजिए। भिगो के रखने के बाद क्या करना है आपको, आप जब पूरा रात को एक कप में या गिलास में भिगो के रखें और सुबह जब उठते हैं आप फ्रेश हो लीजिए। फ्रेश होने के बाद में वो जो मेथी दाने आधा चम्मच आपने भिगोया था उस मेथी दाने को आप क्या करिए, आप उसको चबा लीजिए। मुझे पता है कड़वा लगेगा आपको, लेकिन हर कड़वी चीज़, जितना भी आप ध्यान दीजिए, जितनी भी कड़वी चीज़ें होती है दवाई के रूप में होती है, वो सारी आपके शरीर के गुण के लिए होती है। देख लीजिए, नीम का पत्ता देख लीजिए, कुछ भी देख लीजिए, हर कड़वी चीज़ आपके लिए, करेला देख लीजिए, बहुत ज़्यादा फायदेमंद होती है। लेकिन हम क्या करते हैं, उसको अवॉइड करते हैं। लेकिन नहीं, मैं आज आपको बताता हूँ, मेथी दाने को आप चबा के खा लीजिए या ज़्यादा से ज़्यादा चबाने की कोशिश करिए। नहीं चबा जा रहा है तो उसके अलावा आप उसको ऐसे भी खा सकते हैं। अगर खाने के बाद में आपको क्या करना है, हल्का पानी पी लीजिए उसके ऊपर से। और पानी कौन सा पीना आपको, जिसके अंदर आपने वो मेथी दाना भिगो के रखा था उसको आसानी से आप जितना पानी था उसको पी लीजिए। ये आपको करना है फ्रेश होने के बाद में। उसके बाद आते हैं दोस्तों दूसरी बात। दूसरी चीज़ क्या होती है, मैं 3 चीज़ बताऊंगा। तीनों चीज़ अगर आप कंटिन्यू 15 दिन करेंगे तो आपको निश्चित ही ये प्रॉब्लम से छुटकारा मिल जाएगा दोस्त। उसके बाद में आपको लेना है 1 गिलास दूध लेना है, हल्का गर्म दूध लेना है, मतलब पहले गर्म कर लेना और फिर उसके बाद थोड़ा ठंडा कर लेना। थोड़ा ठंडा करने के बाद उसके अंदर क्या करना है, आधा चम्मच आपको क्या करना है, आधा चम्मच आप उसके अंदर हल्दी ले लीजिए। हल्दी आप अगर मार्केट से लेके आ रहे हैं तो वो आपके लिए नुकसानदायक हो सकती है, क्योंकि बहुत सारी हल्दियों में आजकल मिलावट आ रही है। तो आप हल्दी पाउडर की जगह क्या करिए, घर के अंदर आप ले आइए, उसको हल्दी को ले आइए, उसको थोड़ा सुखा लीजिए और उसको पीस के उसका पाउडर बना लीजिए और वो आप इस्तेमाल करिए। वो भी आधा चम्मच लेना है आपको। आधा चम्मच उस दूध के अंदर उसको मिला लीजिए और 3 से 4 मिनट उसको रख दीजिए। रखने के बाद में उसको सोने से आधा घंटा पहले, टाइम सुन लीजिए दोस्तों, सोने से आधा घंटा पहले आपको उस जो हल्दी का पाउडर आपने दूध के अंदर मिला के बनाया है उसको आप पी लीजिए। उसके अंदर हल्का चीनी आप डाल सकते हैं। तो दोस्त वो सोने से आधा घंटे पहले अगर पिएंगे तो आपके हड्डियों में बहुत ज़्यादा एनर्जी आएगी, मजबूती आएगी और जान आएगी। उसके शाम के टाइम में चने को भिगो लीजिए। भिगोने के बाद बढ़िया से उसको मॉर्निंग में उस पानी को भी आप साफ़ करके भिगोएं ताकि उस पानी को भी अपन पी सके, यूज़ कर सके। तो उसको क्या करना है, चने को भिगो दीजिए। मॉर्निंग में उठने के बाद में उस चने को क्या करिए, आप निकाल लीजिए और उस चने को आप गुड़ के साथ सेवन करिए। दोस्तों मैं गारंटी लेता हूँ आपकी जितनी भी प्रॉब्लम्स आ रही है, ये घुटना दर्द, पैर दर्द, जितनी भी प्रॉब्लम आ रही है, सारी प्रॉब्लम आपकी दूर हो जाएगी। तो दोस्तों मैंने आज आपको इस वीडियो के माध्यम से बता दिया है आपको क्या खाना है। दोस्त अगर नहीं खाओगे तो आपको प्रॉब्लम आ सकती है। 110% आज नहीं लग रहा आपको, आपका चढ़ता हुआ खून है, आज प्रॉब्लम नहीं हो रही, लेकिन आज से 2 महीने 3 महीने बाद अगर कंटिन्यू आप इसी प्रकार से रनिंग करते रहे तो आप लोगों को प्रॉब्लम आ सकती है। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ में। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।